Hello everyone, today we will start with the next poem. I wandered lonely as a cloud or daffodils. This poem was written by William Wordsworth. So let's start with the poem. I wandered lonely as a cloud that floats on high or vales or and hills, and when all at once I saw a crowd, a host of golden daffodils beside the lake beneath the trees, fluttering and dancing in the breeze, continuous as the stars that shine and twinkle on the Milky Way. They stretched in never ending line along the margin of the bay. 10,000 so I ate a glance, tossing their heads in sprightly dance. The waves beside them danced, but they outdid the sparkling waves in the glee. A poet could not be gay. In such a jaunced company, I gazed and gazed, but little thought what wealth the show to me had brought. For often, when on my couch I die, they are in vacant or in a pensive mood, they flash upon that inward eye which is the bliss of solitude, and then my heart with pleasure fills and dances with the daffodils. So here the poet says he was feeling lonely and wandering like a cloud floating in the sky. यहाँ पे जो पोइट है वो बोल रहा है कि उसको बहुत ज़्यादा लोनली फील हो रहा है, अकेला फील हो रहा है, और वो इधर उधर घूम रहा है जैसे क्लाउड वॉज फ्लोटिंग इन दी स्काई. Suddenly, अचानक, he saw a large number of bright yellow daffodils flowers near a lake and under the trees. अब वो अचानक से क्या देखता है कि ह्यूज लार्ज नंबर ऑफ ब्राइट येलो डेफोडिल्स फ्लावर्स हैं, फ्लावर्स नियर द लेक के पास वो ह्यूज नंबर ऑफ फ्लावर्स देखता है अंडर द ट्रीज. दे वर मूविंग ग्रेसफुली एज इफ दे वर डांस इन द ब्रीज. वो इधर उधर घूम रहे थे, मीन्स फ्लटरिंग, डांस कर रहे थे ब्रीज में, हवा इतनी तेज चल रही थी उसमें, ठीक है, विंड में. द डैफोडिल सीम्ड एंडलेस जस्ट लाइक द स्टार शाइनिंग इन द नाइट स्काई. They grew along the edge of the lake in every long line. The poet says thousands of them. Poets बहुत बार देखता है. All moving their heads as if they were joyful dancing. वो उनको बार बार देखता है कि जो वो मूव कर रहे हैं, ठीक है. दे वर डांसिंग फ्लटरिंग. द वेव्स ऑफ द लेक, जो लेक्स की जो वेव्स हैं, लहरें हैं, विच वर मूविंग एंड शाइनिंग, बट द डैफोडिल्स लुक इवन मोर चेयरफुल. वो देखता है वहाँ पे पोइट कि जो वेव्स हैं लेक्स की वो भी मूव कर रही हैं, शाइनिंग है बहुत ज़्यादा, लेकिन जैसे वो डैफोडिल्स को देखते हैं ना तो डैफोडिल्स ज़्यादा चीयरफुल जॉयफुल दिखते हैं, ठीक है. द पोइट सेज दैट नो पोइट कुड हेल्प फीलिंग हैप्पी इन सच जॉयफुल. ही kept looking at them, not realizing at the moment how valuable and special this sight would be for him. He kept looking, वो देखता ही रहता है, not realizing, वो रियलाइज़ नहीं कर पाता है कि जो ये मोमेंट है कितनी वैल्यूएबल है, कितनी स्पेशल है उसके लिए, ठीक है. लेटर नेक्स्ट लास्ट में फिर वो पोइट क्या बोलता है, द पोइट इज रेस्टिंग. लास्ट में जो पोइट है वो रेस्ट करता है लॉन एंड समटाइम्स डे ड्रीमिंग लॉस्ट इन थॉट, ठीक है. वो दिन में ही सपनों में खोया रहता है, दिन में ही खोया रहता है सपनों में. द मेमोरी ऑफ डैफोडिल सडनली कम्स हिज माइंड. जो मेमोरी थी डैफोडिल्स की वो एकदम से उसके माइंड में आ जाती है, ठीक है. दिस मेमोरी मेक्स हिम फील पीसफुल. ये जो मेमोरी है ना, जो ये उसने देखा डैफोडिल्स डांस कर रहे हैं, ठीक है, तो ये जो मेमोरी है ना उसके लिए बहुत ज़्यादा पीसफुल उसको फील होता है, इस चीज़ के लिए हैप्पी वो फील करता है, उसका हार्ट बहुत ज़्यादा हैप्पी फील करता है, जॉय फील करता है. सीम्स टू डांस अलॉन्ग विद डैफोडिल्स, और वो खुद को ऐसा इमेजिन करता है कि वो उनके साथ डैफोडिल्स के साथ वहाँ पे डांस कर रहा है, फ्लटरिंग कर रहा है, एन्जॉय कर रहा है मोमेंट को. सो इन दिस पोएम द पोएट ओनली फील्स प्लेजर, ही एन्जॉयड अ लॉट. So if
Any student have any doubt, you can comment me. I will clear all your doubts regarding this poem. Any line of this stanza you had not clear, I will clear it. Thank you.